4,000 ईयर्स ओल्ड ये पानी बनाया गया है, मतलब एक एरिया बनाया गया है उसके लिए। इस तरह का वहाँ से पानी आता है, वहाँ सीढ़ियाँ हैं, तो फिर यहाँ से घोड़ा पता नहीं कितना स्मार्ट होगा जो यहाँ से निकलता था। अभी हाँ, काफी टाइम गुजर चुका है, 4000 साल पहले की हिस्ट्री है उसकी। अच्छा, अच्छा ही दौर तो मतलब ये शेरशाह सूरी ने बनवाया था और ये आगे से सीढ़ियाँ थी जहाँ से घोड़ा निकल जाता था। लेकिन घोड़ा बड़ा स्मार्ट था उसका। जो है ना दोबारा अच्छा। रिपेयर कर अच्छा अच्छा अच्छा। तो अभी उस हिसाब से नहीं बना है। तो ये हैं केव्स ऑफ, क्या कहते हैं उसे, ये- शाला दत्ता के, ये शालादत्ता के जिसे गड़ियाला बोलते हैं यहाँ। गढ़ियाला है ये। और ये पानी कहाँ से आ ये रहा है? पानी का ये चश्मा है, ये लिखा हुआ है यहाँ हाथ पाँव मुँह हाथ धोना मन है, गंदगी फैलाना मन है, यहाँ से पीने के लिए पानी जाता है। कहाँ के लिए जाता है पानी कोई पीने भी पिए, के? अच्छा वेलकम, कोई भी पिए, अच्छा पानी है, साफ पानी। अच्छा। ये जिंदा पानी जो फ्रेश हाँ निकल के आ रहा है। अच्छा ठीक है भाई, हिस्ट्री सुननी है किसी ने तो आ जाए। ये यहाँ से आ रहा है जी। मुसलसल सर्दी गर्मी में ये ठंडा होता है और सर्दियों में जो है नीम गर्म। अच्छा हाँ, जबरदस्त। निकलता है बकायदा। तो ये वहाँ से निकल रहा ये है, वहाँ से यहाँ तो से यहाँ आके पे कोई पानी का अंदर कुछ होगा ना? पीछे, यहाँ पीछे सब पहाड़ है, कोई ऊपर पानी नहीं है। अंदर पहाड़ी में होगा ना पहाड़ी कहीं? ये अल्लाह के हुक्म से है। यहाँ नीचे जब सफाई करने जाते हैं गर्मियों में, यहाँ से आगे तकरीबन 3 गज लगा लें आगे, ये 12 कोई अंदर जाता है? अंदर लेट के जाना पड़ता है। अच्छा जो भी लड़के सफाई करते हैं ना, वो लेट के अंदर जाते हैं, बैठ के नहीं जा सकते, लेट के कुनियों पे जाते अच्छा। हैं। अंदर से सफाई करते हैं, वहाँ एक सफ़ेद सा पत्थर है, जी सफेद कलर, जी जी। उसमें से ये पानी सारा जो है निकल रहा है। अच्छा और बस अल्लाह की शान है, मुसलसल अच्छा, अंदर एक सफेद पत्थर है, जी, उससे पानी उससे निकल पानी ये आ रहा है। और अच्छा ये एक दौर ऐसा भी था कि वहाँ ऊपर तक पानी था। अच्छा। हाँ। मतलब ये पानी सूखा है तो? हाँ, ये पानी के सार हैं, देखे ना, अच्छा ये पानी के सार हैं। और ये ठीक है। दरख्त हैं, ये 4000 साल पुराने हैं, ये गार बनी हुई है। अच्छा हाँ। इस दरख्त का कोई वो है कि मतलब कोई छू ले तो उसको ना ये बीमारी नहीं होती? ऐसे छूने से बीमारी दूर हो सकती है, लग नहीं सकती। तो वही ये कहना कि बीमारी से बच सके। अच्छा ये अगर मैं झूलूंगी तो टूट जाएगा? नहीं, आप तीनों बहनें बैठ जाए तो भी नहीं टूटेगा। इतना आपने हमें अंडर एस्टिमेट किया है भाई। अच्छा आ जाओ भाई, गार देखो कि दीज आर दी केव्स ऑफ शालादिता या घड़ियाल जिसे कहते हैं। हमारी कौम हमेशा गंदगी फैलाएगी तो जाके केव के अंदर वो रख दिया हुआ है। करते हैं मना। इसमें कोई मतलब कोई कुछ कुकिंग करता था? ये सर्दियों में ज्यादातर लोग आते थे ना, जो वेले टाइप होते थे, हाँ वो लकड़ें जला के ना अच्छा वो एंजॉयमेंट करते थे, और ये धुआं। अच्छा। लेकिन वैसे यहाँ पे पहले किसी जमाने में कुछ होता होगा ना? जो रहते थे ना, साधु रहता था। हाँ साधु जो है ना, उसका ये डेरा था, रहता था यहाँ। साधु कौन? साधु हिंदू है। अच्छा मैं समझ शायद कोई हमारा अपना था। नहीं नहीं नहीं, अच्छा साधु हिंदू था। ये 17 कनाल पे उसका बागात था। जब बादशाही कुमसे खत्म हुई है ना, हिंदू आ गए। अच्छा ये बागात थे 17 के? सामने था वो अच्छा। ये जिस ग्राउंड पे गाड़ियाँ खड़ी हैं ना, हाँ जी। ये सीढ़ियों वाला ऑपरेशन की है, सब दरख्त काट दिए इन्होंने। अच्छा फ्रूट के आम था, आड़ू था, अब दरख्त नहीं है यहाँ कोई पे? भी नहीं। एक आम का दरख्त ये बचा है, ये जो भरने वाला नहीं है, हाँ जी। ये बचा हुआ है। इसकी 800 साल इसकी उम्र है। अच्छा और ये गारे हैं, ये चीजें इसमें सांप वाम तो कुछ नहीं होता? कुछ कोई ऐसी चीज अंदर जा सकते? जहाँ जाए कोई मसला नहीं। ओके दीज आर दी लेकिन ये थोड़ा केव्स। सा वो बना हुआ है, क्या? ड्रोना टाइप सा। हाँ ना, मुझे रात को कोई आएगा तो नहीं ख्वाब में? नहीं कुछ भी नहीं, बस रात को कोई ख्वाब में ना आए। कोई मसला नहीं, कोई भी नहीं आता। यहाँ पे तो ये वो भी लगे हुए हैं, पत्थर टाइप भी लगे हुए हैं। यहाँ पे अब्बासी खानदान जो बैठा हुआ है ना, जिनके पास ये जिस अंडरग्राउंड है, जिनके पास ये जगह का सारा सिस्टम है, अच्छा ये उनके बुजुर्ग हैं, वो बैठे रहते थे ना, तो कुछ न कुछ बाहर से ला के ये गड्ढा खत्म करने के चक्कर में ये ऊपर रखते रहे, लेकिन कच्ची जगह पे कहाँ खत्म होगा। अच्छा अच्छा अच्छा। यहाँ तो तूफान आते हैं, फिर ऐसे अच्छा फिर ठीक। किसी टाइम हम लोग तो वो नहीं यहाँ होते। पे क्या करता था? सिद्धू है जो सद्दू है जो भी वो है? इसके आगे पीछे कहीं ऐसी जगह थी जहाँ उसके बुत पड़े थे ना, अच्छा इबादत करते थे, अच्छा अच्छा अच्छा। दरख्तों की भी पूजा करते थे। हाँ जी बिल्कुल। यहाँ पे रहते थे, उनके घर थे ये गांव में, हमारा गांव है ये नीचे, अच्छा उनके बकायदा वहाँ घर बने थे। वो हम अच्छा, अच्छा। लोगों ने और हमारे कई जो बड़े गुजर चुके हैं, उन्होंने तोड़ फोड़ कर दिए हैं और damage कर अच्छा दिए हैं। सही। तो जगह अभी उनके हेरिटेज मतलब मेंटेन नहीं रह सकी। अच्छा यहाँ पे कुछ काफी ऐसी जगह थी जहाँ उनके बुत पड़े थे। अच्छा। तो सद्दू ऐसे था हिंदू वो, मतलब कोई बादशाह था क्या था? वो
यही था कि इस एरिया का मालिक था, 17 कनाल पे उसका बाग था, अच्छा और अब्बासी खानदान उसके बाद जो मज़ारे होते हैं काम करते हैं बाग। अच्छा, वो थे। हाँ, वो थे, अब वो मालिक और कुछ है इसमें? इसमें, और यही है बस रीजनल यही है। बाकी जो आपने नेट पे और यूट्यूब पे देखा है ना, वो मूर्तियाँ और बुत से हाँ पड़े जी, हैं, हाँ जी। वो डॉक्टर तारिक साहब है, उनके होटल में पड़े हुए हैं। वो कहाँ कुछ पे है? चीज़ें उन्होंने यहाँ से लेके ना हाँ। कैमरे